हेलो एवरीवन, फिर से एक नई वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर हमारे पास एक इंडक्शन कुकर का ये हमारा फैन है। ये छोटा वाला है और एक तो आता है हमारा बड़ा वाला भी आता है। तो इसको आज देख सकते हैं, ये बड़ा वाला है और ये वाला हमारा जो रिपेयर करने वाला है ये छोटा वाला है। तो इसका जो प्रॉब्लम है दोस्तों, इसका जो प्रॉब्लम है आज इसको बहुत ज़्यादा ये साउंड हो रहा है और अच्छे से ये नहीं घूम रहा है। ठीक है, फ्री में नहीं घूम रहा है और इसका जो साउंड है बहुत ज़्यादा साउंड भी कर रहा है। तो आपको पहले इसको चालू करके दिखा देते हैं। देख सकते हैं बहुत जाम चल रहा है, देख सकते हैं। ठीक है, बहुत ही ये फ्री में नहीं चल रहा है। सॉरी, ये थोड़ा सा देख सकते हैं। ठीक है, इसका जो क्वालिटी है, जिस तरह से ये घूमना चाहिए ये नहीं घूम रहा है अच्छे से। तो इसको आज हम किस तरह से इसको फ्री करेंगे, अच्छे से ये चलेगा वो आपको बताएंगे। लेकिन ये फ्री में ये जो हम ट्रिक बताएंगे आपको, ये फ्री में ये आपका काम होगा। घर पर भी आप इसको कर सकते हो। तो यहाँ पर एक स्टिकर लगा हुआ होता है। तो पहले इस स्टिकर को आपको रिमूव कर देना है और नहीं खुलेगा तो थोड़ा सा हॉटगन से आपको गर्म कर देना है। और यहाँ पर मेन चीज़, यहाँ पर देख सकते हैं एक वाइट कलर का एक लॉक रहता है। ठीक है, ये लॉक को आपको रिमूव करना है। ठीक है, किस तरह से रिमूव करना है आपको दिखा देते हैं। ये थोड़ा सा दिक्कत करता है, ठीक है, लेकिन आपको यहाँ पर ध्यान देना है, नहीं तो आपको प्रॉब्लम भी हो सकता है। ये नहीं खुलेगा तो या आप इसको नहीं खोल सकते। ठीक है, और इसको ये अच्छे से आप खोलना है। ये गुम भी हो जाएगा तो आपका प्रॉब्लम भी कर सकता है, नहीं मिलता है। ठीक है, तो यहाँ पर देख सकते हैं दो ठो आपको जो भी चीज़ ले लेना है। ठीक है, और यहाँ पर इसको रिमूव करना है। ठीक है, दोनों साइड से आपको प्रेस करना है तो आराम से ये खुल जाता है। तो देख सकते हैं ये भी हमारा बैक साइड का ढक्कन खुल चुका है। और यहाँ पर एक ठो हमारा वॉशर रहता है ब्लैक कलर का। और देख सकते हैं इसका गंदगी बहुत ही ज़्यादा ये डस्ट हो जाता है, इसलिए ये साउंड करता है। और यहाँ पर भी देख सकते हैं ये जो लोहे जैसा जो रॉड लगा हुआ है, यहाँ पर भी हमारा बहुत सारे लगा हुआ है डस्ट। तो यहाँ पर हम थिनर ले लिए हैं। थिनर से आपको पहले तो अच्छे से इसको क्लीन करना है इसके अंदर, तब जाके आपका काम होगा। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, देख सकते हैं यहाँ पर अच्छे से इसको ब्रश लेकर पहले सब चारों साइड हम क्लीन करेंगे। और एक कपड़ा लेकर यहाँ पर इसका जो अंदर का जो हमारा जो रॉड है, रॉड को भी साफ करेंगे और चारों साइड भी अच्छे से साफ करेंगे। देख सकते हैं यहाँ पर भी एक तो वाशर लगा हुआ था। तो यहाँ पर मेन चीज़, ये जो रॉड होता है ना हमारा, पहले जो लगा होता है हमारा जो ग्रीस जो लगा होता है, ये ग्रीस हमारा धीरे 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 ब्लैक होकर ये डस्ट हो जाता है और बहुत ही ये हार्ड हो जाता है। ठीक है, तो इसीलिए ये साउंड करता है। ठीक है, तो आपको क्या करना है, आराम से इसको खोल देना है। हमारा वीडियो पूरा देखना है, नहीं तो आपको बिल्कुल समझ नहीं आएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं हम थिनर को ले लिए हैं और इसका जो देख सकते हैं ब्लैक कलर का जो ये जो दिया गया है, ठीक है, इसको आपको अच्छे से क्लीन करना है। ठीक है, देख सकते हैं अच्छे से आपको क्लीन करना है। यहाँ पर भी हमारा डस्ट लगा हुआ है, ये जो वॉशर है छोटा वाला, दोनों वॉशर को आपको अच्छे से क्लीन करना है, क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा भी डस्ट रहेगा तो यहाँ पर साउंड कर सकता है। तो फिर से थोड़ा सा लेंगे और ये वाइट वाला जो हमारा लॉक है, लॉक को भी अच्छे से यहाँ पर हम क्लीन करेंगे। देख सकते हैं, ठीक है, ये चारों हमारा क्लीन हो चुका है। और यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारा डस्ट लगा हुआ है, यहाँ पर देख सकते हैं। ठीक है, इसको भी आपको अच्छे से क्लीन करना है। तो थिनर ले लेना है और ब्रश लेकर चारों साइड अच्छे से आपको क्लीन करना है। ठीक है, थोड़ा सा भी यहाँ पर रहेगा तो आपका प्रॉब्लम करेगा, पूरा क्लीन करना है। तो यहाँ पर भी देख सकते हैं बहुत सारा डस्ट लगा हुआ है, देख सकते हैं ब्लैक कलर दिख रहा है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर थिनर तो यहाँ पर अंदर नहीं जाएगा, छोटा वाला ब्रश हमारे पास है, देख सकते हैं। तो यहाँ पर छोटा वाला ब्रश को हम यहाँ पर यूज करेंगे। तो देख सकते हैं इसको ऐसे लगाकर आपको घुमा देना है। तो यहाँ पर जितना भी अंदर का डस्ट है और जितना भी मैला है, सब कुछ यहाँ पर क्लीन हो जाएगा। देख सकते हैं पूरा एकदम क्लीन हो चुका है, पूरा नया जैसा अभी दिख रहा है। ठीक है, तो अच्छे से इसको तो पोंछ देते हैं। ये देख सकते हैं कपड़े से अच्छे से इसको साफ कर चुके हैं, बहुत ही अच्छा ये क्लीन हो चुका है। तो यहाँ पर अभी हम क्या करेंगे,
यहाँ पर हम थोड़ा-सा ग्रीस लेंगे, देख सकते हैं ये हमारा व्हाइट कलर का ग्रीस है, थोड़ा-सा मैला हो गया है लेकिन यहाँ पर जो व्हाइट कलर दिख रहा है, ये हमारा अच्छा है। तो यहाँ पर हम जो रोड है, अंदर का रोड है, ये रोड पर आपको अच्छे से इसको लगा देना है, ठीक है? ये हमारा जब खत्म हो जाता है ना, हमारा जो ग्रीस होता है, बहुत दिनों के बाद हमारा जो फैन चलते-चलते हमारा ग्रीस जो खत्म हो जाता है, तब हमारा ये साउंड करता है। तो इसी कारण ये हमारा साउंड होता है। तो देख सकते हैं इसके अंदर भी थोड़ा-सा हम डाल दिए हैं, ठीक है? और इसको आराम से इसको आपको लगा देना है। ये आसानी से ये लग जाता है। मेन चीज़ है इसको खोलना, ठीक है? इसका जो लॉक होता है ना, ये लॉक को खोलना थोड़ा-सा दिक्कत करता है। तो देख सकते हैं यहाँ पर जो ब्लैक कलर का वाशर था, वाशर को भी लगा दिए हैं और यहाँ पर थोड़ा-सा ग्रीस लगाएँगे, देख सकते हैं थोड़ा-सा। और लगाने के बाद यहाँ पर व्हाइट कलर का ही आपको यूज़ करना है, ठीक है? व्हाइट कलर अच्छा रहता है और देख सकते हैं ये जो हमारा जो लॉक है, लॉक को एक साइड से आप प्रेस कर सकते हो, ठीक है? और नहीं होगा तो आपको फिर से आपको 2 ठो जो भी आपको चीज़ अच्छा लगे, आपको लेकर दोनों साइड आपको प्रेस करना है, ठीक है? तो यहाँ पर हम ये वाला हमारा यूज़ करेंगे स्क्रू ड्राइवर और ट्यूज़र, तो दोनों साइड आपको प्रेस करना है। देख सकते हैं यहाँ पर हमारा ये अच्छे से लग चुका है और अभी देख सकते हैं कितना अच्छा ये घूम रहा है, देख सकते हैं, ठीक है? और साउंड भी अभी नहीं कर रहा है। और यहाँ पर हम क्या करेंगे, ये जो तो यहाँ पर देख सकते हैं ये जो स्टिकर है, स्टिकर को आपको अच्छे से लगा देना है और नहीं चिपकेगा तो आपको यहाँ पर ग्लू देकर भी आपको चिपकाना ज़रूरी होता है, नहीं तो आपका जो डस्ट वगैरह इसके अंदर घुसेगा तो ये जल्दी ये फिर से साउंड होगा और ख़राब भी हो सकता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर हम इसको पहले अच्छे से कनेक्ट कर लेते हैं और आपको दिखाते हैं इसका अभी का हवा कितना दे रहा है और इसका साउंड। तो देख सकते हैं अभी बहुत ही अच्छा ये स्मूथ चल रहा है, साउंड भी बहुत ही अच्छा अभी दे रहा है। बहुत ही अच्छा ये यहाँ पर इसका जो रिज़ल्ट है बहुत ही अच्छा अभी है और यहाँ पर आपको अ, इसका हवा जो है कितना हवा दे रहा है वो भी आपको दिखाएँगे अभी, ठीक है? तो देख सकते हैं अभी तो बहुत ही अच्छा है और देख सकते हैं ये कपड़ा जो है हमारा देख सकते हैं कैसा है ये हवा इसका जो क्वालिटी है देख सकते हैं, ठीक है? बहुत ही ज़्यादा अभी हवा दे रहा है और अभी साउंड भी बिल्कुल नहीं हो रहा है और यहाँ पर हम देख सकते हैं और यहाँ पर हम एक पॉलीथीन भी ले लेते हैं और पॉलीथीन को यहाँ पर आपको दिखाते हैं, देख सकते हैं। अभी का साउंड भी अच्छा है और इसका जो हवा है देख सकते हैं, बहुत ही अभी सही है। तो इस तरह से हवा होना चाहिए, नहीं तो आपका इंडक्शन का जो फ़ैन है, फ़ैन अच्छे से काम नहीं करेगा तो आपका इंडक्शन 100% खराब होगा। तो इसको आज रिपेयर करना था आज के वीडियो में। तो कैसा लगा आज का वीडियो आप कमेंट कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।